Check. Thank you.
Vaspuri welcomes you all to witness the celebration of culture and heritage. Speak McKay is a non-profit, non-political, voluntary movement formed in 1977 by Dr. Kiran Seth, Professor Emeritus, IIT Delhi. Its objective is to increase awareness about traditional Indian values among students through direct exposure to the rich cultural heritage and to make education more holistic. Today, we are pleased to welcome Vidushi Geeta Mahalik, one of the most outstanding exponents of Odissi dance in India today. She is the proud recipient of Padma Shri Award from the Government of India, Central Sangeet Natak Academy Award, and Odisha State Sangeet Natak Academy Award for her notable and lifelong contribution to Odissi. We welcome you, ma'am. We also extend a warm welcome to the vocalist Sri Hari Narayan Das. Shri Prasad Maharana on the Pathavaj. And Nikhil Behra on the flute. Odissi is a classical Indian dance from the state of Odisha. It is a sensuous and lyrical art form that touches on the human and divine aspects of life. Let us begin the event. I request our distinguished guest and principal ma'am to light the ceremonious lamp. Thank you.
We also extend a warm welcome to Dr. Kalyani Roy, Secretary, Society for the Advancement of Education. We now request everyone to please stand for the school prayer. To please get seated. In the words of Jagdam Was, dance is your pulse, your heartbeat, your breathing. It's the rhythm of your life. It's the expression in time and movement, in happiness, joy, sadness, and envy. With these words, we invite Vidushi Geeta Mahalikji for her performance. Namaskar. It's such a great pleasure to be here this morning. And this is the first time I'm coming to your school. And I'm really, you know, looking forward to perform. And of course, I will interact with you. So children, like SpeakMakers program, you all know this is we call it lecture demonstrations. But when I go to a school, when I see the children, they are all sitting and expecting that they will see a good performance also, but not the lecture. Because I know when I was also in the school, like you,
So if anyone comes to, you know, like deliver lectures, we sit, okay, because that is the discipline of the school. But I personally used to hate again listening to the lectures. But I promise you, this is not that type of lecture. But I will perform in the same time. I just want to explain to you what I'm going to perform. So that way you can understand it very well, and you can enjoy also. And more or less, you should also know a little about little history about the technique, about the style of our classical dance form. तो आपके साथ मैं बातचीत भी करना चाहूँगी बाद में आप जो आप कुछ प्रश्न पूछना चाहोगे तो you are most welcome. I will try to reply you also. As I said, this is lecture demonstration. So let us start about the dance form of India, classical dance form of India. आप लोग डांस और म्यूजिक सीखते हो? हाथ उठाइए कौन कौन सीख रहे हैं? वेरी गुड. आई कैन सी द स्टूडेंट्स फेस. कैन यू जस्ट थोड़ा सा इसको ये करके लाइट को थोड़ा सा डिम कर सकते हैं? जब परफॉर्मेंस शुरू होगा तो आप ठीक से लाइट दे देंगे, बिकॉज आई वांट टू सी देयर फेस एंड देयर रिएक्शन. चलो ठीक है, दिस विल डू. सो डांस हाथ उठाइए, डांस कौन सीख रहे हैं? वेरी नाइस, वेरी नाइस. एंड आई मेट योर टीचर ऑल्सो भरतनाट्यम डांसर, सी हर सेल्फ मस्ट बी वेरी टैलेंटेड. And I am happy that you are learning also dance and music. Music also? Music, classical or folk or traditional music or everything? Very nice. Classical कौन सीख रहे हैं अलग से? Classical music, okay. Boys, are you learning dance also? हाथ उठाइए, boys. No? No boys are learning dance? क्यों, are you not interested? I know the reason. Whenever I ask the boys, are you learning the dance? He said, ki nahi, ye to girls ke kaam hai, girls sikhte hain. But I will tell you one thing. Dance ki origin kaise hua? From whom? You know that? Bataiye, dance ki origin kahan se hua? Hamare desh mein nahi, hamare sansar mein. Aapko main batati hu. From Shiv ji. Bhagwan Shiv ji se dance ki utpatti hui. And when Shivji dance, that is called Tandav Nritya. Then from Parvati, the dance came. It is Lasya. So the origin of the dance, who? Shivji. Shivji, is he a man or a woman, boy or a girl? So that's all. And you will not believe our adi gurus of all dance form, odissi kahiye, bharatnatyam kahiye, kathak kahiye, they are all men. Hamari odissi mein guru sri Kelucharan Mahapatra, guru sri Deva Prasad Das, guru sri Mayadhar Raut, guru Pankaj Charan Das, they were all men. So you can also learn. It's a beautiful thing, but it's okay. If dance doesn't, you don't like to learn, you can learn music, you can like art or craft. What I feel, all students, apart from their studies, must learn something. They should have some passion in life. So that makes you the, helps you also to develop a holistic personality. Anyway, do you have any idea how many classical dance form are there in India? Yes? 8. Can you name the dance one by one? Number one? Yes? Bharatanatyam. Why don't you speak loudly? This is your song only. Teachers and other adults, they are the guests. Aapke show hai. Bataiye. Bharatanatyam. Bharatanatyam is from which state? Tamil Nadu. Then second?
Second, I can't hear you properly. Kathak. Kathak is from which state? Kathak is from North India. We have Kathak from Madhya Pradesh, that is we call Gwalior Gharana. Then we have Kathak in Uttar Pradesh, Lucknow Gharana, and from Rajasthan also, that we call Jaipur Gharana. So Kathak is from North India. Then Odissi. I thought you will say Odissi in the first place because I am here. So Odissi is from which state? Odisha. And then Kathak ho gaya. Then Kathakali. Kathakali is from which state? Kerala. There is another classical dance form also from Kerala. Mohiniyattam. Very good. You are very intelligent. I am very impressed. Then Manipuri. Manipuri is from which state? Manipur. Then Kuchipudi, Andhra Pradesh. And then Assam also has got one classical dance, Satriya. Satriya is from Assam. So, eight ho gaya hai hamare. So, we have got this eight form of classical dance form. One dance form is different from another dance form in the sense of technique, in the sense of what you call the body movements, eyes movement and neck movement, and also the costumes. I'm wearing today the Odissi costume because my style is Odissi. So these are all the designs are very traditional because we can't wear the modern design thing because classical dance, like you are coming to the school, you have to follow the discipline also in the school. तो उसी हिसाब से भी हमारे जो क्लासिकल डांस जब भी हम करते हैं सो वी फॉलो द सर्टन रूल्स एंड रेगुलेशन जैसे कि हम जो भी संगीत लेते हैं दैट हैज टू बी बेस्ड ऑन क्लासिकल राग ऑल्सो वी कैन डांस विद द फोक म्यूजिक और द बॉलीवुड म्यूजिक एंड ऑल दैट थिंग्स सो कॉस्ट्यूम के बारे में मैं आपको बताती हूँ दिस इज कॉल्ड बेंग पाटिया दीज आर ऑल सिल्वर ज्वेलरी एंड दिस इज ताइत This one is Tahia. Tahia has got a beautiful symbol of Lord Jagannath of Puri. Because Odissi, as you all know, Odissi is the classical dance from Odisha. And have you heard of Jagannath Temple of Puri? Theek hai. Have you been to Odisha, any one of you? Just raise your hand. Let me see how many are there. Okay, thank you. And if you have time and opportunity, you must visit Odisha. Odisha is beautiful. The old cities are, temple. It is called temple city also. Bhubaneswar kahiye, Puri kahiye, Konark kahiye. You must have heard of Konark, the sun temple. And it is famous for its architectural beauty. उसके बारे में मैं थोड़ा बहुत बताऊंगी आपको तो ये पूरी जगन्नाथ जी के मंदिर के अंदर पूजा के समय छोटी छोटी लड़कियां आपकी तरह 10 12 साल 13 साल की छोटी छोटी बच्ची जो है उन्होंने अपने संगीत और नृत्य की जरिया से भगवान की सेवा करते हैं इट वॉज ए पार्ट ऑफ डेली रिचुअल जैसे हम प्रसाद चढ़ाते हैं दिया जलाते हैं उसके बाद भी भोग चढ़ाने के बाद फिर जो वो महारी दे आर कॉल्ड महारी सो महारी ये उड़ीसी संगीत गाते थे एंड नृत्य करते थे सो दैट वाज द ओरिजिन ऑफ उड़ीसी डांस अपार्ट फ्रॉम महारीस महारी मीन्स महिर जगत की नारी दे हैड नॉट डिराइव फ्रॉम द हेवन बट वाट they were doing it was heavenly it was very devotional because they devote the whole life in the service of Lord Jagannath Balabhadra and Subhadra mahari ke alawa chote chote ladke jinko hum kehte hain goti puo it's a odia word goti means single puo means boy the single boy one boy is dressed as krishna another boy is dressed as radha to wo radha krishna जो है उनको हम कहते हैं गोटीपुआ वो गोटीपुआ जो है वो राधा कृष्ण होकर मंदिर के अंदर भी नृत्य करते थे देन मंदिर के बाहर भी वो नृत्य करते थे ड्यूरिंग सम रिलीजियस फेस्टिवल्स सो इट वाज नेवर आउटसाइड द
temple. It was always inside the temple by Maharis and Gotipur. But dhire dhire it came out of the temple, like I am here today in your school to perform. But personally, wherever and whenever I perform on the stage, I feel that this is my temple, and I am also one of Mahari, or I am performing for my Lord Jagannath. This dance is very devotional. Whatever music we take, it has to be devotional music, more or less. आजकल तो मतलब उसको थोड़ा बहुत हम यहाँ वहाँ से म्यूजिक लेके बट म्यूजिक नॉट फ्रॉम द बॉलीवुड म्यूजिक और समथिंग लाइक दैट बट थीम जो थीम लेके कंसेप्ट लेके भी हम उड़ीसी करते हैं बट वी ट्राई टू कीप द स्टाइल एंड द ट्रेडिशन इंटैक्ट तो हम जब इवनिंग प्रोग्राम करते हैं देन वी स्टार्ट फ्रॉम मंगलाचरण दिस इज द रिपोर्टर ऑफ उड़ीसी डांस Mangalacharan, then we do some other like Batu, Pallavi, things like that, some pure dance. Then the Abhinay, that is called expressional dance, and Moksh. Abhinay can be different type of Abhinay also. So ye jo hai repertoire of Odissi dance. Main aaj shuru karungi. मंगलाचरण से भगवान श्री कृष्ण की स्तुति लेकर मंगलाचरण में ऐसे करते हैं वी ऑफर फ्लावर्स टू द ऑलमाइटी टू द डीटी देन वी टचेस द मदर अर्थ जिसको हम कहते हैं भूमि प्रणाम जिस धरती पर हम नृत्य करेंगे उस भूमि को हम प्रणाम करते हैं क्योंकि भूमि को हम माता मानते हैं देन आफ्टर द भूमि प्रणाम इट इज त्रिखंडी प्रणाम ये गुरु जी ईश्वर को प्रणाम ये गुरु जी को प्रणाम और ये आप सबको प्रणाम दर्शक भी हमारे लिए पूज्य होते हैं हम उनको भी प्रणाम करते हैं दैट इज कॉल्ड त्रिखंडी प्रणाम उसके बाद हम एक भगवान की स्तुति लेते हैं भगवान जगन्नाथ हो कृष्ण हो सरस्वती माँ हो गणेश जी हो जिनके भी स्तुति लेके हम ये मंगलाचरण करते हैं अब देखिए मंगलाचरण कृष्ण स्तुति के ऊपर है भुजे सर्वे वेणु शिरसि शिखी पूषम कटि तटे दुकुलम मंगलाचरण हेलो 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 थोड़ा सा पढ़ाई हेलो
मंगलम मधुसूदनम मंगलम पुंडरीकाक्षम मंगलम गरुड़ध्वज माधव माधव बाजी माधव माधव हरि स्मरन्ति साधवे नित्यम् सकल कार्य सुमाधव Yeah.
अभी आपने क्या देखा? मंगलाचरण, भगवान श्री कृष्ण की स्तुति के ऊपर मैंने मंगलाचरण की। पहले पुष्पांजलि दी, उसके बाद भूमि प्रणाम, त्रिखंडी प्रणाम, ईश्वर को प्रणाम, गुरु जी को प्रणाम और ये आप सब लोग को प्रणाम करके मैं कृष्ण जी के स्तुति के ऊपर नृत्य की, भगवान को प्रार्थना की। जैसे आप स्कूल पहले आते हो, क्या करते हो स्कूल में? क्लासेस शुरू होने से पहले प्रेयर करते हैं, उसी तरह बिगनिंग में हम मंगलाचरण जरूर करते हैं, ताकि भगवान को, जैसे कि आपको मैंने कहा, द ओरिजिन ऑफ दिस डांस फॉर्म वाज इन वेयर, कहाँ पर हुआ था उड़ीसी की ओरिजिन? मुझे सुनाई नहीं दे रहा, जस्ट जोर से बोलिए, जस्ट स्पीक लाउडली। आई टोल्ड यू ना, दिस इज योर शो ओनली, डोंट फील शाय, डोंट फील हेजिटेट। भगवान श्री जगन्नाथ जी के मंदिर के अंदर इसकी ओरिजिन हुआ था, उत्पत्ति हुई थी, इसलिए भगवान के स्तुति पहले हम करते हैं। इसके बाद मैं बताऊंगी कि उड़ीसी में और क्या रिपोर्टियर है। लाइक उड़ीसी, लाइक यू नो, उड़ीसी इज़ वन ऑफ द क्लासिकल डांस फॉर्म ऑफ, देर आर 8 डांस फॉर्म एंड इट इज़ वन ऑफ देम, एंड इट इज़ डिराइव्ड, द ओरिजिन ऑफ द क्लासिकल डांस फॉर्म उड़ीसी इज़ फ्रॉम उड़ीसा। तो उड़ीसी में नॉर्मली हम लोग मंगलाचरण, पल्लवी, अभिनय, ये सब हम मोक्ष वगैरह करते हैं इन द इवनिंग प्रोग्राम, फुल इवनिंग प्रोग्राम 1.5 आवर्स के। बट टुडे आई विल जस्ट शो यू अ लिटिल एग्जांपल्स ऑफ एवरीथिंग, सो दैट यू विल हैव द फीलिंग एंड नॉलेज अबाउट द हिस्ट्री ऑल्सो। दिस इज मोर देन 2000 ईयर्स ओल्ड डांस फॉर्म, एंड if we will follow the archaeological point of view also, this is one of the oldest dance form. And you can see, like I was telling, there are many temples in Bhubaneswar and Puri, all over Odisha. And jaise ki Bhubaneswar mein jo Konark hai, Konark mein Konark temple, Sun temple, and Bhubaneswar there are lot of temples also, all are very beautiful. आर्किटेक्चरल ब्यूटी के लिए लोग देश विदेश से आते हैं देखने के लिए, उसको बहुत दर्शनीय है। और क्या है आर्किटेक्चरल ब्यूटी? ना ब्यूटीफुल स्टैचूज मेड ऑफ स्टोन्स, स्टोन्स कार्विंग करके वो स्टैचू बनाते हैं, ऑल द डांसिंग पोस्चर्स, एंड दोज डांसिंग पोस्चर्स वी हैव टेकन टू द ओडिसी डांस। इवन द ज्वेलरी ऑल्सो दे हैव कार्व्ड इन द स्टोन, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट, एंड दोज डेज द जो कारीगर जो बनाते थे दे वर सो टैलेंटेड, एंड उसी का आज तक भी हम नहीं सोच सकते कि इन लोगों ने कैसे बनाए हैं। तो जो डांस पोस्चर्स है, जैसे कि वी डू आवर बट्टू या पल्लवी, दोज डांस पोस्चर्स वी हैव टेकन। देर इज़ ए स्टोन स्टैचू, इट इज़ कॉल्ड दर्पणी,
द लेडी विथ मिरर. दिस इज पताका हस्त में हम मिरर दिखाते हैं, लेडी विथ मिरर. उसके साथ भी हम फुटवर्क जोड़कर भी हम डांस कंपोज करते हैं. देन लेडी विथ मर्दड़ा. मर्दड़ा दिस ही इज प्लेइंग. थोड़ा बजाइए प्लीज. ये जो है इसको क्या कहते हैं, पखावज कहते हैं. पखावज, मर्दड़ा, मृदंगम, दे आर इन वन फैमिली ऑल्सो. थोड़ा सा बनावट अलग अलग होता है भरतनाट्यम और इसी में मणिपुरी का जो मृदंगम होता है, बट वट एवर इट इज, इसी में रिदिम होता है. रिदिम क्या है, ताल. ताल के साथ साथ हम डांस करते हैं. जैसे प्योर डांस है, हम वी टेक ये म्यूजिक दैट इज ओनली बेस्ड ऑन द क्लासिकल राग, बट देर इज दैट म्यूजिक डजंट कैरी ए स्टोरी, और उसके जो वर्ड्स है दैट ऑल्सो डजंट हैव एनी मीनिंग. वेन वेर देर इज नो मीनिंग ऑफ द वर्ड्स, वेन इट डज नॉट कैरी ए स्टोरी, सो वी कैन नॉट डू द अभिनय, यानी कि एक्सप्रेशन, फेशियल मुखाभिनय जिसको कहते हैं, वी कैन नॉट डू द अभिनय. सो दैट इज, दैट कम्स अंडर द अभिनय पार्ट ऑफ इट थिंग. और जो प्योर डांस है, प्योर डांस में जो रिदिम होता है, ताल होता है, ताल के साथ साथ गाना होता है, म्यूजिक इज देयर बट डजंट कैरी द स्टोरी, जैसे मैंने कहा, बट उसके साथ साथ हम डांस करते हैं. द होल बॉडी डांसेस विद द रिदिम एंड द म्यूजिक. होल बॉडी मीन्स देर शुड बी फुटवर्क, हाथ का भी काम है. देन आईज मूवमेंट, जहाँ पर हाथ जाता है वहाँ पर आँखें यूँ आ गए, इधर आ गया. सो इट इज लाइक दैट. जैसे जैसे हम चौक में बैठे, हम डांस करते हैं. म्यूजिक खाली बजता है, जैसे ताछम ताछम तारीछम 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 ताछम ताछम तारीछम. झम डजंट कैरी ए स्टोरी, इट डजंट हैव ए मीनिंग ऑल्सो, बट इट हैज़ टू बी बेस्ड ऑन द क्लासिकल राग. तो उसके ऊपर हम डांस करते हैं. एंड दो चीज, दो जो पोस्चर्स है ओडिसी में, इट इज़ वेरी स्पेशल पोस्चर्स इन ओडिसी. यू विल नॉट फाइंड दिस टू पोस्चर्स स्पेशली इन एनी अदर डांस फॉर्म. दैट इज कॉल्ड चौक. दिस इज चौक. मैंने अभी थोड़ा सा चौक में भी दिखाया आपको करके. ये चौक है. दिस चौक we have brought from the sitting postures of Lord Jagannath, Balabhadra and Subhadra. If you have not visited temple, doesn't matter, you please search the internet and see the how they, the sitting postures of three god and goddesses. To isi tarah baithte hain. Chowk means, literally means square. It looks like square, isn't it? To iske liye isko chowk kehte hain. The feet should be इतना डिस्टेंस होना चाहिए, एंड द टोज टू द आउटसाइड, एंड दिस इज कॉल्ड चौक. बेंडिंग करके, हाफ बेंडिंग पोस्चर. देन द त्रिभंगी, दिस इज कॉल्ड त्रिभंगी. फीट का देखिए पोजीशन किस तरह है, एंड हाफ बेंडिंग पोजीशन. दिस शुड बी बेंडेड, दिस वन एंड हियर ऑल्सो. त्रिभंगी मीन्स थ्री बेंड्स ऑफ द बॉडी. वन बेंड इज हियर, सेकेंड बेंड इज हियर, थर्ड बेंड इज हियर. इफ इट इज राइट साइड त्रिभंगी, देन वी टिल्ट आवर हेड टू द लेफ्ट एंड आईज टू द राइट, देन इट इज लाइक दिस. सो दिस इज त्रिभंगी एंड चौक. एंड अनदर इज अभंग. अभंग मीन्स थोड़ा सा इसे बेंड करके, थोड़ा सा. दिस इज कॉल्ड अभंग. तो इट लुक्स सो ग्रेसफुल, इट इज लुक्स सो लिरिकल. हम जब करते हैं, जो बॉडी मूवमेंट भी है, इट इज वेरी लिरिकल. इसीलिए जो पार्वती जी के जो लाश्य है, मैं
सोचती हूँ ओडिसी में सारे लाश्य भरा हुआ है. बॉडी मूवमेंट बहुत सॉफ्टली होता है बट फुटवर्क इज देयर एज गुड एज भरतनाट्यम कथक और एनी थिंग बिकॉज दीज आर ऑल क्लासिकल डांस फॉर्म. लेकिन जो हमारे मूवमेंट करते हैं दैट इज़ वेरी लिरिकल. इट इज़ लाइक फ्लोइंग वाटरफॉल. इट इज़ लाइक द वेव. तो उसी तरह हम लोग जो करते हैं जैसे भरतनाट्यम का थोड़ा अलग अलग स्टाइल सबका है. अपना बहुत सुंदर स्टाइल है उनका जो है हेड मूवमेंट. इट हैज़ टू बी लाइक दिस. ओडिसी इट इज़ लाइक दिस. आईज मूवमेंट कथकली हैव यू सीन कथकली. टीवी में भी देखा होगा उनके जो अटायर है जो कस्ट्यूम है टोटली डिफरेंट फ्रॉम एनी अदर डांस फॉर्म. और मेकअप भी बड़े बड़े आँख है देंड लिप इज वेरी बिग. यू नो मेकअप उनका भी एक क्या कहते हैं उसका रिचुअल है. मेकअप खुद नहीं करते हैं दूसरा एक करेंगे. पहले पूजा करके फिर उनको सुला कर आर्टिस्ट को फिर वो मेकअप करते हैं. सो आवर क्लासिकल डांस फॉर्म्स आर सो ब्यूटिफुल. It is all over very popular, very, you know, lovely and enjoyed and appreciated by everywhere. Wherever I have performed, India mein ki to baat hi alag hai. India ke to hum karte hain because this is our dance. So we loved it. But jab bhi main bahar jaati hoon, to they equally ke, they are more interested in knowing the technique, knowing everything A to Z. आप ये क्यों लगाया बिंदी के चारों तरफ से ये क्यों लगाया ये क्यों है. This dahiya we have taken from the Jagannath itself, Jagannath Balbhadra Subhadra ji की. आप रथ यात्रा देखा होगा टीवी में कभी देखा है आपने. जुलाई में रथ यात्रा होता है एंड इट इज डायरेक्टली टेलीकास्ट होता है. इनफैक्ट काफ़ी सालों से हुआ तो इनफैक्ट आई फील वेरी प्राउड दैट आई एम from Odisha and incidentally my husband was in the INB ministry secretary rahe to usi samay he introduced this rath yatra and then I was really very happy when he introduced the rath yatra. Why not? Rath yatra is the pride of our Odisha. So all over everyone should see the rath yatra. To वो रथ यात्रा अभी तक चल रहा है डायरेक्टली टेलीकास्ट वो देखोगे आप. ये जो है उनके भगवान श्री जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा जी का तो ये इसको कहते हैं टाहिया. ऑफकोर्स देयर टाहिया इज लिटिल बिगर दैन दिस. हम तो अपना हेड गियर जैसे बनाते हैं. तो एवरीथिंग हैज़ गॉट ए मीनिंग एंड देयर द फॉरेनर्स दे आर इंटरेस्टेड एंड कीन टू नो अबाउट एवरीथिंग अबाउट आवर कल्चर अबाउट योर डांस अबाउट द ज्वेलरी एंड एवरीथिंग. सो इसीलिए मैं चाहती हूँ हमारे जो बच्चों हैं अपने बच्चे जो है वो क्यों नहीं सीखेंगे क्यों नहीं जानेंगे इसके बारे में. सो स्पिकमाके इज़ डूइंग वेरी गुड थिंग. स्पिकमाके के हमारे सुमन जी यहाँ बैठे हैं और करण जी बैठे हुए हैं. सुमन जी के लिए ज़रा क्लैपिंग कर दें हम लोग सभी. करण जी और सुमन जी के लिए वो स्पिकमाके के बैठे हुए और दे आर ऑल वॉलंटियर्स. कुछ उनका अपना स्वार्थ नहीं है. आई मीन सेल्फलेसली दे वर्क. हमारे जो स्पिकमा के जो हेड जो है ही इज़ द हेड ही इज़ द पिलर यू नो किरण सेठ जी. तो उनके जो प्रिंसिपल है सारे वॉलंटियर्स भी उसी प्रिंसिपल के साथ काम करते हैं. दे डू इट वॉलंटियरली दे गिव दैट टाइम एंड एनर्जी फॉर एवरीथिंग. एंड मेरी तरह जो आर्टिस्ट हैं हम लोग उनको सपोर्ट करते हैं. बट दे आर द पिलर ऑफ आवर art and culture, spreading the art and culture amongst the youth. तो अभी मैं थोड़ा सा एक अभिनय करके दिखाती हूँ आपको मीरा भजन के ऊपर. That's a very you know like dear to me that thing. अभिनय का बारे में थोड़ा मैं बता देती हूँ. अभिनय जैसे करते मैंने कहा ना जैसे कि हमने प्योर डांस किया हमने सिर्फ फुटवर्क किया और हाथ का काम और आईज का काम. बट देर इज नो मीनिंग ऑफ द वर्ड्स एंड इट डजेंट कैरी ए स्टोरी ऑल्सो. लेकिन जब हम अभिनय करते हैं देर हैज टू बी वन स्टोरी. जो हम गाना लिखते हैं जो संगीत लेंगे आप देखेंगे उसी में एक स्टोरी है. स्टोरी के साथ साथ हम उस स्टोरी को हम थ्रू डांस ट्राई टू यू नो लाइक कन्वे आपको करना हम चाह रहे हैं कोशिश करते हैं. यू नो दैट
so that you can understand the meaning, the story behind it through the dance. तो उसी में क्या है ना, हस्त मुद्रा हम यूज़ करते हैं. हस्त मुद्राएँ कई प्रकार के हैं, आपने सीखा होगा जरूर. भरतनाट्यम जो सीखते हैं, एक हाथ के जो हस्त मुद्रा, इसको क्या कहते हैं? असंयुक्त. ये पता का हस्त है, बट एक हाथ के जो मुद्राएं हैं, कई प्रकार मुद्राएं हैं, उसको कहते हैं असंयुक्त हस्त मुद्रा. हम जब दोनों हाथ जोड़ के करते हैं, दिस इज कॉल्ड संयुक्त हस्त मुद्रा. तो ये है पता का, आप जानते हैं. ये क्या है? त्रिपता का. ये क्या है? अर्धचंद्र. बस बहुत अच्छा से जानते हैं. उसी में फिर हम लोग क्या करते हैं, जैसे गाने के साथ साथ जो भी वर्ड्स का जो मीनिंग होगा तो उसी हिसाब से हम करते हैं. How does it look like? Fish. And this is called Mascha. And this one? कैसे लग रहा है आपको? क्या लग रहा है? चिड़िया लग रहा है? चिड़िया तो नहीं है ना? मैम टॉर्टोइस. कछुआ, कछुआ. This is कच्छप मुद्रा है, कछुआ मुद्रा है. ये चिड़िया है. सो दिस इज गरुड़ मुद्रा. गरुड़ मुद्रा में हम चिड़िया की बात जब होती है, गरुड़ मुद्रा में दिखाते हैं. अलपद्म फूल दिखाते हैं. दोनों हाथ में कमल की फूल हो गया. तो ये भ्रमर, दिस इज भ्रमर मुद्रा, फूल और भोंड़ा है. तो उसी तरह हमने जैसे जैसे आता है उसी हिसाब से. ये क्या है कृष्ण जी? ये क्या है? शिव जी का. गणेश जी को कैसे दिखाते हैं? ये सुंड, सिंह मुख में इनका सुंड हो गया, और ये हाथी का कान. तो ये गणेश जी को, ये सरस्वती, महा सरस्वती की बीना वादन. तो उसी तरह हमने सारा दिखाते हैं. और शब्द के पीछे, गाने के पीछे, स्टोरी के पीछे जो भाव होता है, वो भाव को हम मुखाभिनय के द्वारा दिखाते हैं. इसको कहते हैं फेशियल एक्सप्रेशन, यानी कि एक्सप्रेशनल डांस अभिनय. किस तरह दिखाएंगे? जैसे हम रुद्र भाव दिखाएंगे. कैसे दिखाएंगे रुद्र भाव? हंसकर दिखाएंगे? नहीं ना, ऐसे. ये कौन सा भाव हो गया? रुद्र भाव हो गया. प्यार की भाव कैसे दिखाएंगे? प्रेम की भाव. प्यार कई प्रकार की होता है. जैसे मैं अभी मीरा परफॉर्म करूंगी, मीरा के जो प्यार है कृष्ण के प्रति, वो कौन सी प्रेम है? भक्ति प्रेम है. मीरा के प्रति जो प्रेम है वो भक्ति प्रेम है. मैंने अमंगलाचरण की, वो भक्ति प्रेम. भगवान के की जो हम स्तुति करते हैं, उसी में हम खुद उसकी मीनिंग को हम समझते हैं. देन हम उसको महसूस करते हैं, उसके जो पीछे जो भाव होता है उसको महसूस करते हैं. उसके बाद हम दिखाते हैं, दिस इज सात्विक अभिनय. हम बच्चों को सिखाते हैं उसी हिसाब से हम सिखाते हैं. ये बच्चों की जो साइकोलॉजी है, उनका जो एज है, समझ है, उसमें कौन सी अभिनय हम उनको सिखाएंगे तो इट वुड बी सुटेबल फॉर देम एंड दे कैन डू इट बेटर. अदरवाइज जैसे हम करेंगे उसी हिसाब से वो कर लेते हैं. लेकिन वो जो अभिनय है ना, वो सात्विक अभिनय नहीं होता है. समटाइम्स व्हेन आई परफॉर्म ऑन द स्टेज आई फॉरगेट दैट आई एम गीता महालिक. जब मैं मीरा करती हूँ तो मैं मीरा सोचती हूँ, मैं मीरा हूँ. राधा करती हूँ तो मैं राधा बन जाती हूँ. तो वो चीज़ जो होता है, अपना जो फीलिंग है, उसको फेस में उभर के आता है. तो ये सारा भाव जो है. देन प्रेम के बारे में मैं बता रही थी, भक्ति प्रेम हो गया है. और माता पिता की जो संतान के प्रति जो प्रेम है, वो कौन सा प्रेम है? वात्सल्य प्रेम है, जो ममता है. जैसे जसोदा और कृष्ण की जो है, माँ जसोदा कृष्ण जी को ऐसे लाते हैं, उनको बहुत प्यार करते हैं, उनको ये मक्खन खिलाते हैं, तो वो मक्खन तो नहीं खाते हैं लेकिन उनको बहुत प्यार से. तो इसी तरह जो हमारे जो दो आंखें हैं, उसी में हम सब कुछ बता देते हैं. कभी प्यार बता देते हैं, कभी प्रेम, भक्ति प्रेम दिखा देते हैं, कभी रौद्र दिखा देते हैं, कभी हास्य दिखा देते हैं. श्रृंगार प्रेम क्या होता है?
श्रृंगार प्रेम जैसे पति पत्नी के जो प्रेम है वो श्रृंगार प्रेम है। नए नवेली जो दुल्हन आती है तो ससुराल में शर्मा के जो है वो पाला। तो उसी तरह वो श्रृंगार प्रेम है। तो मीरा के बारे में मैं अभी बता रही थी, मैं मीरा अभी परफॉर्म करूंगी। मीरा के कहानी जो है आप तो सब जानते हो तो उसको दोहराना नहीं चाहती हूँ। मीरा बचपन से कृष्ण जी को बहुत भक्ति करती थी, बहुत प्यार करती थी। कहते हैं कि जब मीरा छोटी सी थी तब एक शादी में गई थी, तो जब बारात आया तो उसने पूछा कि ये दो दूल्हा आए हैं तो मेरा दूल्हा कहाँ है। तो उनकी माँ कृष्ण जी की मूर्ति जो दिखा के बोलते कि ये जो है ना कृष्ण जी तेरी दूल्हा है। तो उसी दिन से वो उनको पति मानते थे। और जब उनकी शादी हुई राणा के साथ, वो कृष्ण जी की मूर्ति लेके गए ससुराल और दिन रात उसी उन्हीं को पूजा करती थी, उन्हीं के सामने बात करती थी और नाचती थी गाती थी। तो वो देख के ससुराल वाले बहुत नाराज हो गए, ये राज परिवार की ये बहू है ये क्या कर रही है। तो उन्होंने उनको मारने के लिए कोशिश किए और विष का प्याला उनको भेजा, लेकिन उन्होंने जब विष पिए तो वो कृष्ण के नाम लेके पिए तो वो अमृत बन गया। कहते हैं उन्होंने फूल की टोकरी में सांप भेजा लेकिन सांप जो है फूल की माला बन गया है। उसी तरह उन्होंने भगवान के फिर बाद में वो संन्यासीन हो गए, राजमहल छोड़कर वो मंदिर में चले गई और आखिरी तक उन्हीं के पूजा में वो मग्न हो गई। और कहते हैं कि आखिरी सांस उन्होंने ऐसे लिया कि वो किशन जी के प्रतिमा में लीन हो गई, समा हो गई है। तो ये है मीरा की कहानी। मीरा की भजन के ऊपर मैं अभी आपको परफॉर्म करूँगी और आप देखिएगा उसके भाव। हेलो, ये बंद है। हेलो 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 सर, ब्रिज हारमोनियम का वॉल्यूम बढ़ा दीजिए। फिर कम हो गया। चल तो रहा है वॉल्यूम तो दी गई। इसकी आवाज नहीं आ रही। बायां साइड है बेस। Thank you.
नित नूतन सुंदर प्रेमाग्नि नित नूतन सुंदर रीति प्रीत क्षर योग अनंतर हृदय वास हरिधाम बनाई हृदय वास हरिधाम बनाई महाराज thank you.
दरियावन की हास सजाए लोक लाज संतन संग खोए हरियावन की रास सजाए गिरिधर नाम न दूजा मन दूजा कोई गिरिधर नाम न दूजा कोई गिरिधर नाम न दूजा कोई गिरिधर नाम न दूजा कोई श्याम प्रेम खोई श्याम प्रेम में मीरा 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 खोई मेरे श्याम मेरे श्याम मेरे श्याम मेरे श्याम मेरे श्याम मेरे श्याम श्याम प्रेम में मीरा आपको कैसे लगा मीरा भजन के ऊपर जो मैंने भक्ति प्रेम दिखाई बहुत ही अच्छा लगा और जैसे कि हम मैंने कहा था कि जो हम करते हैं उसकी जो भाव को हम खुद फील करते हैं खुद महसूस करते हैं उसकी बात जो हम चेहरे पर लाते हैं वो सात्विक भाव है तो मीरा तो कृष्ण जी के प्रेम में वो खो जाती है और मैंने भी कृष्ण जी के प्रेम में खो गई थी तो अभी मैं एक और बहुत ही सुंदर सा एक अभिनय दिखाऊंगी राम कथा राम की स्तुति के ऊपर बेस्ड ऑन स्वाति तिरुनाल्स पोइट्री स्वाति तिरुनाल ही वाज ए किंग ऑफ केरला एंड ही वाज ए स्कॉलर ही हैड रिटन books he had written poetry in many languages tamil telugu carnatic and everything like
उड़िया में नहीं लिखा है लेकिन हिंदी में लिखा है, संस्कृत में लिखा है. सो आई हैव टेकन दिस वन, दिस इज इन हिंदी. भावयामी रघुराम. मैंने आपको पहले समझाया था कि हम अभिनय कैसे करते हैं, हस्तमुद्रा के द्वारा और भाव के द्वारा. तो हस्तमुद्रा जब हम करते हैं, ये आपको किशन जी पता चल जाता है, या गणेश जी का हमने ऐसे दिखा दिया तो आप पे गणेश जी पता चलता है. वी डोंट हैव टू अटर दैट आई एम डूइंग द रोल ऑफ गणेश जी या द रोल ऑफ किशन जी. तो फ्रॉम द हस्तमुद्रा सो यू कुड मेक आउट कि हम किसके बारे में बता रहे. सो ये बताइए ये क्या है. राम जी. राम जी कैसे पता चला आपको कि राम जी है ये. ये धनुष हमने दिखाया, ये शिखर मुद्रा में और ये कटका मुख में हमने धनुष दिखाया. जब धनुष दिखाते तो हमें तुरंत पता चल जाता कि राम है. ये रावण, ही इज टेन हेडेड, सो वी सो रावण लाइक दिस. तो रावण ने ये बताइए किसके बारे में बोल रहे हैं. सीता. सीता हम जो हम इस तरह भी दिखा सकते हैं, ये मुद्रा में भी दिखा सकते हैं, इस तरह भी हम दिखाते हैं सीता. कोई भी माँ बहन जो भी है नारी को हम इस तरह भी दिखा सकते हैं. तो ये हस्तमुद्रा के द्वारा हम दिखाते हैं, देन द चेहरे की जो भाव है. तो राम कथा जो है, राम स्तुति, मैं आपको उसकी स्टोरी सब जानते हैं. राम कथा तो जानते हैं ना आप, राम रावण की क्या कैसे युद्ध हुआ, कैसे हुआ, सीता हरण कैसे की. तो इसी में मैंने जो लिया है मैं आपको बता देती हूँ. तो इसी में भी वही दिखाया हमने, जब वनवास थे, वनवास में भगवान राम जी अहल्या के उद्धार किए थे. अहल्या एक ऋषि की पत्नी थी, लेकिन किस वजह से उनकी पति जो है उनको श्राप दे दिए थे, तो वो पत्थर हो गई थी. तब उनको ये भविष्यवाणी हुआ था कि जब भगवान विष्णु जब राम अवतार लेके संसार में आएंगे, उनके पाद पद्म जब तुम्हारे ऊपर पड़ेगा तब तुम जीवंत हो जाओगे, तुम ये श्राप से मुक्त हो जाओगे. तो उनको कैसे मुक्ति किया था श्राप से भगवान श्री राम ने, और कैसे राक्षस के साथ उनकी लड़ाई हुई वो भी दिखाएं. उसके बाद जैसे ये वन में उन्होंने देखा जो भी बड़ ऋषि मुनि सब यज्ञ करते थे, उसी में राक्षस लोग आके वो यज्ञ को जो भ्रष्ट करने के लिए, विघ्न करने के लिए वो आते थे, तो उनको कैसे उनके सामना किए. और उसके बाद सीता हरण हमने दिखाएंगे, रावण आके कैसे सीता को हरण करके ले गए. तो ये सब हमने दिखाएंगे राम स्तुति के ऊपर. देखिए भव यामी रघु राम भव्य सुगुणा राम. रघुराम भव्य सुगुण राम भवयामि रघुराम भव्य भू
वितरण पर अपंगलील लसितं रघुरामं रघुरामं रघुराम Dad,
राम स्तुति कैसे लगा आप लोगों को? बहुत ही अच्छा एंजॉय किया? एंजॉय तो जरूर किए होंगे, लेकिन समझ में आया कि नहीं बताइए। जैसे मैंने कहा था कि जो मुखाभिनय यानी कि जो एक्सप्रेशन ऑफ द फेस और आंख में हम सब कुछ दिखाते हैं, हमको ना कुछ बोलना नहीं पड़ता है। जो भी बोलना है तो हम हस्त मुद्रा के द्वारा बोलते हैं, और जो भी हमें कहना है उसकी भाव तो ये फेशियल एक्सप्रेशन यानी कि मुखाभिनय के द्वारा हम सब कह लेते हैं। वी डोंट नीड एनी लैंग्वेज, वी अंडरस्टैंड द लैंग्वेज ऑफ म्यूजिक, वी अंडरस्टैंड द लैंग्वेज ऑफ डांस, वी अंडरस्टैंड द लैंग्वेज ऑफ रिदम, उसको लेके हम नृत्य करते हैं। और ये नृत्य जो है वो भगवान राम को, भगवान श्री जगन्नाथ को समर्पित है। मैं भी समर्पित हूँ उन्हीं की चरण में। तो थोड़ा बहुत आपको समझ में जरूर आया होगा कि एक्सप्रेशन क्या है, मुद्राएं क्या है, ओडिसी के जो शैली क्या है। आपने देखा इसकी भाव भंगिमा चौक में भी है, त्रिभंगी में है, हस्त मुद्रा भी हम सारे नाट्यशास्त्र हम फॉलो करते हैं फॉर द हस्त मुद्रा एंड अदर थिंग। लेकिन उसके अलावा भी हमारा ट्रेडिशनल हस्त मुद्रा भी है जो कि हम कहते हैं पारंपरिक हस्त मुद्रा, ओडिसी में दूसरे फॉर्म में भी जरूर है। तो उसी को लेके हम नृत्य करते हैं। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा आज आप लोग इधर है और मैं आपके लिए कुछ परफॉर्म किया, मैंने कुछ समझाया, कोशिश की समझाने के लिए। तो किसी को कुछ प्रश्न पूछना है तो पूछ सकते हैं आप, किसी मतलब रिलेटेड टू डांस किसी को पूछना है, जैसे कॉस्ट्यूम के बारे में पूछना है या उड़ीसी की और क्या है कि समझ में नहीं आया होगा कोई भी बात। गुड आफ्टरनून मैम। हाँ जी बताइए। आई एम अरीजा फ्रॉम 6B। हाँ। थैंक यू फॉर योर ग्रेसफुल परफॉर्मेंस। मैम आई वांटेड टू आस्क अ क्वेश्चन। यस। व्हाट इंस्पायर्ड यू टू चूज डांस एंड परस्यू इट एज अ प्रोफेशनल करियर? ओके, दिस थैंक यू सो मच फॉर योर क्वेश्चन। दिस क्वेश्चन एवरी टाइम एवरी वन आस्क मी बिकॉज दिस इज अ यूजुअल थिंग टू नो। Everyone is very curious also to know ki kaise hai, from where I get the inspiration and all that thing. You know, I am born and brought up in Odisha, but from my childhood, my passion was dance. Mujhe yaad nahi hai jab hum chote the tabhi kisi ki humne performance dekha या कुछ देखकर हम लगा कि हाँ हमें भी सीखना है। ऑफ कोर्स मेरे सीनियर बहुत है, लेट संयुक्ता पानीग्राही जी है, तो सी वॉज ए लीजेंड ऑफ उड़ीसी, और इनके अलावा भी हमारे लेट गुरु मिनती दास और अभी प्रियंबदा जी है, देवर ऑल वेरी सीनियर। और उनके डांस तो मैं बचपन से मैंने नहीं देखा था, टू बी वेरी फ्रैंक, बट I don't know where I get the inspiration, where I got the inspiration and the passion.
It was the passion was inside me, and I always feel that maybe I was born to be a dancer. Maybe मैं जब मेरी माँ की पेट में थी तब से मैं डांस कर रही थी, पेट में भी मैं उछल रही थी और जब पैदा हुई तब मैं डांस करने लगी. Thank you, ma'am. Thank you. और मेरे बचपन से मेरी गुरु जो है लेट गुरु श्री देव प्रसाद दास, वो हमारे उड़ीसी में तीन जो गुरुज है अभी रहे नहीं हैं, गुरु श्री पंकज चरण दास उनको आदि गुरु कहते हैं, देन गुरु श्री कैलूचरण महापात्र पद्मश्री अवार्डी है, एंड गुरु श्री देव प्रसाद दास दे आर ऑल नाउ इन हेवन, भगवान विष्णु के चरण में वो है सब लोग. गुरु मायधर जी पद्मश्री अवार्डी दिल्ली में हैं और उनसे भी मैंने बाद में सीखा जब हम दिल्ली आए तो. लेकिन जो गुरु हैं तो उन्होंने काफ़ी मेरे को, जैसे स्पेशली माय गुरु, आई हैड लर्न फ्रॉम लेट गुरु श्री देवा प्रसाद दास फ्रॉम माय चाइल्डहुड. ही यूज्ड टू कम टू माय होम, यू नो, लाइक गुरु शिष्य परंपरा जैसे था गुरुकुल में, जैसे वो हमारे घर आते थे मैं उनके घर में जाती थी और खाते पीते बैठते उठते हम डांस की चर्चा करते थे, वो हमें दिखाते थे डांस कैसे होता है, अभिनय कैसे होता है. तो उसके बाद गुरु मायधराव जी से भी मैंने 6-7 साल सीखा. तो गुरु जो हमारे गुरुदेव सब है, हमारे सब के आशीर्वाद मेरे ऊपर है. आज मैं थोड़ा बहुत जो भी कुछ मैंने इसी जर्नी में मैंने मुझे मिला है, मैंने अचीव किया है, वो हम ईश्वर की, जगन्नाथ जी के आशीर्वाद और मेरे गुरु के आशीर्वाद और मेरी फैमिली के सपोर्ट बिना कुछ नहीं होता है. आपके फैमिली बहुत सपोर्ट करते होंगे, सब कुछ सीखने के लिए आपको मौका देते हैं, अपॉर्चुनिटी मिलता है. ओनली थिंग यू हैव टू हैव सम पैशन इन लाइफ सो दैट यू कैन लर्न ऑल्सो एनीथिंग यू फील लाइक. क्लास 2 में पढ़ते हैं मेरे छोटे छोटे बच्चे और क्लास में नहीं आते हैं, उनके पेरेंट्स बोलते हैं नहीं मैम अभी नहीं भेजेंगे, कल उनके एग्ज़ाम है और बहुत पढ़ाई करनी है. मैंने कहा कि कौन सी क्लास में है, नहीं वो क्लास 2 में है, क्लास 1 में है. मैंने कहा क्लास 1 और 2 में क्या पढ़ाई है बच्चों को, तो टीवी देखते हैं टाइम मिलता है ना, हाँ जी, खेलते हैं ना, हाँ जी, सब कुछ करते हैं लेकिन टाइम नहीं है डांस के लिए. तो ये है ना, आई ऑलवेज रिक्वेस्ट द पेरेंट्स to push the children a little bit, because parents would know ki what the talent the child has got. Somebody has got the talent of drawing, fine arts, kisi ke paas sports ki talent hai, kisi ke paas kuch hai, to thoda sa push to karna hi chahiye so that wo aage badh sakte. Any other question? Namaskar ma'am. Namaskar. I'm Devanshi Das of class 10th, okay. English school Srinivaspuri. आपण नाचटा मतलब बहुत बहुत भल लगला. थैंक यू आजी ऐसे के परफॉर्म करया पाई. माय क्वेश्चन टू यू इज, आई हैव गॉट 2 क्वेश्चंस इफ आई, विद योर परमिशन मे आई. श्योर श्योर, एनी नंबर ऑफ क्वेश्चन यू कैन आस्क, नो प्रॉब्लम. माय फर्स्ट क्वेश्चन टू यू इज दैट यू टोल्ड अस अबाउट गोटीपुआ, महारी नृत्य एंड ओडिसी. सो दीज स्टाइल्स ऑफ डांसेस आर डिफरेंट टू ईच अदर बट दे सीम सो सिमिलर, सो व्हाट इज द यूनिकनेस एंड व्हाट इज द डिफरेंस, व्हाट इज द एसेंशियल डिफरेंस बिटवीन दैम. I'm happy that you are an Odia and you are here so that you can also tell other children what are the good things, what are the unique things in Odisha also. Like हमारे जगन्नाथ जी के मंदिर है, कोणारक के मंदिर है, महारी है, गोटीपुआ है, ओडिसी है, फिलीग्री वर्क है, हैंडीक्राफ्ट्स है, एवरीथिंग. उड़ीसा इज रिच इन एवरीथिंग. एनी वे, योर क्वेश्चन इज महारी एंड गोटीपुआ. You know, the origin of the Odissi dance is from the temple, and the Mahari used to perform inside the temple during the daily ritual. Uske baad Gotipua, there are different kind of Maharis. Koi, matlab, I'm not going into detail. कोई है अंदर, जैसे जहाँ पर भगवान की मूर्तियाँ हैं उसी के अंदर वो बैठ के गाते हैं और पूजा करते हैं, और महारीज है जो कि थोड़ा सा बाहर, जो उनकी दरवाज़ा होता है उसी बाहर उन्हीं का पूजा वो करते हैं, अंदर नहीं जाते हैं. और गोटीपुओ तो बाहर ही करते हैं टेम्पल में, एंड आउटसाइड ऑल्सो ड्यूरिंग सम रिलीजियस फंक्शन. यू नो द डिफरेंस मैं आपको बताती हूँ. Odissi is one, it has come from Mahari and Gotipuo. जैसे कि
ह्यूमन बींग, ह्यूमन बॉडी इज, सभी आपको जानते हैं, वी हैव गॉट टू हैंड्स टू दिस थिंग हेड वन है, बट चेहरे अलग अलग होते हैं. हम नहीं कहेंगे कि ठीक है किसके रंग है, हमारे रंग ऐसे है, वेस्ट में उनके रंग गोरा है, उस तरफ और चले जाइए किसी की ब्लैक है. और चेहरे भी अलग अलग होता है, चेहरे से हम पहचान जाते हैं. मैं, मेरा चेहरा अलग है आपसे, आप मुझे पहचानते चेहरे से, लेकिन वी आर ऑल ह्यूमन बींग, हम इंसान हैं. उसी तरह माहारी और गोटीपुओ का जो है ओरिजिन है हमारी डांस में, देर इज़ ए लिटिल डिफरेंस बिटवीन माहारी एंड गोटीपुओ. गोटीपुओ का जो स्टाइल है, आपने गोटीपुओ देखा है, स्पिकमा के लाए होंगे, गोटीपुओ लाए थे इधर आप, कभी कभी मौका मिलेगा तो गोटीपुओ लाएंगे. इधर दिल्ली में है, उड़ीसा से आना पड़ता है उनको गोटीपुओ. अभी धीरे धीरे तो वो लोप हो रहा है, लेकिन कुछ है ग्रुप जो कि गोटीपुओ करते हैं. उनके जैसे मैंने कहा कि द बॉयज़ आर ड्रेस्ड एज राधा एंड कृष्णा, दे यूज़ टू डांस, तो उन्हीं का इतना जैसे कि एक पीस ऑफ लॉग, लॉग में हम उसको खोद खोद के या पत्थर को खोद खोद के हम मूर्तियाँ बनाते हैं, फिर उस मूर्तियों को हम फिनिशिंग देते हैं और सुंदर बनाते हैं उसी को. तो उसी तरह या ड्राइंग जैसा आप बनाएंगे, पहले रफ स्केच करते हैं, फिर उसी में थोड़ा सा और रंग डालते हैं, तो उसी तरह माहारी और गोटीपुओ के डिफरेंस वही चीज़ है. गोटीपुओ का थोड़ा सा डिफरेंस है क्योंकि उनका ज़्यादा दे बिलीव इन द मोर ऑर लेस जिम्नास्टिक, आपने देखा होगा जिम्नास्टिक ज़्यादा करते हैं. लेकिन उड़ीसी में भी, व्हेन आई वाज यंग आल्सो, मेनी ऑफ आवर माय कंटेम्पररी व्हेन दे वर स्मॉल, कोई 14-15 साल की होंगे, उससे भी छोटे होंगे, उस समय भी हम यूज टू कॉपी द गोटीपुओस. गुरुजी हमको भी सिखाते थे गोटीपुओ जैसे करते हैं जिम्नास्टिक, पैर ऊपर करके ऐसे करके जो है वो भी करते थे, लेकिन धीरे धीरे वो हो गया. उड़ीसी को हमने ज़्यादा उसको फिनिशिंग दिया, उसका इवोल्यूशन हुआ उड़ीसी का डांस का धीरे धीरे. जो कैसे म्यूजिक पहले हम जब करते थे, हम सिर्फ 10 मिनट में मंगलाचरण का स्तुति करते थे, थोड़ा सा पल्लवी या बटू करके, फिर हम अभिनय करके उसमें मोक्ष हम कर लेते थे, एक जस्ट वन पीस, अब मे बी 7-8 मिनट्स 10 मिनट्स उसी में हम सब कुछ हम दिखाते थे. लेकिन उसके बाद फिर एक ग्रुप ऑफ गुरु बैठे और जयंती का नाम का एक उन्होंने संस्था किया, तो उसी में उनको रिसर्च करके सबको अलग अलग किया. मंगलाचरण अलग है, बटू पल्लवी अभिनय मोक्ष सब अलग अलग करके फिर उसी को सुंदर बनाया. तो माहारी जो है, आपने गुरु पंकज चरण दास का नाम सुना होगा, तो और गुरु के चरण महापात्र के, तो माहारी और गोटीपुओ का थोड़ा बहुत फर्क है इन द बॉडी लैंग्वेज, बॉडी मूवमेंट्स, लेकिन एक है वो उड़ीसी. थैंक यू. माय सेकंड क्वेश्चन टू यू, थैंक यू सो मच. माय सेकंड क्वेश्चन टू यू इज कि कहा जाता है कि द 5 ओल्डेस्ट क्लासिकल डांस फॉर्म्स ऑफ इंडिया, दे एमर्ज फ्रॉम द पंचतत्व, जैसे कि उड़ीसी वाटर, कुचिपुड़ी इज अर्थ, एयर इज मोहिनीअट्टम, एंड भरतनाट्यम इज फायर, and Kathakali is space. So do you agree with this comment and could you elaborate on the same? Kathakali is? Space. Face. Space. Space, अच्छा. देखिए पंचतत्व जो है, जो आपका जो बताया फायर स्पेस एंड ऑल दैट थिंग्स, तो पंचतत्व तो अपने जगह पे हैं, लेकिन उड़ीसी का जो उन्होंने दिया है पंचतत्व, अभी इसके जो हमारे जो कंसेप्ट जो है, मैंने जैसे बताया हमने कंसेप्ट जो है वो हम चेंज कर रहे हैं. देखिए जो फायर है, फायर कौन सा स्टाइल है आपने बताया? भरतनाट्यम. बट डोंट यू सी फायर इन ओडिसी? डोंट यू सी फायर इन कथक? फायर क्या है? सचमुच का फायर नहीं होता, सचमुच का स्पेस स्पेस नहीं होता है. बट द वे दे परफॉर्म, द वे द, जैसे कथक का आपका जो जो फुटवर्क है जैसे होता है, या हमारे ओडिसी का जो भी हमारे पल्लवी किया या मोक्ष किया किसी में किया, उसमें भी जो एलिमेंट है, फॉर मी यू नो व्हाट दे हैव सेड, विद्वान लोग लिखे हैं, बट आई टेक इट
इन ए समथिंग डिफरेंट. आई कैन ऑल्सो यू नो लाइक एक्सप्लेन, जैसे उसी में भी हमारे उड़ीसी में भी जैसे फायर है, उसी में भी फायर है, ओनली नॉट ओनली इन भरतनाट्यम. एंड मैनी आर्टिस्ट एंड मैनी स्कॉलर ऑल्सो, डांस स्कॉलर, म्यूजिक स्कॉलर, दे ऑल्सो बिलीव कि उड़ीसी इज अ वेरी सॉफ्ट डांस एंड देर इज नॉट मच ऑफ फुटवर्क इन उड़ीसी. ओनली भरतनाट्यम और कथक में फुटवर्क आपको देखने के लिए मिलता है ज़्यादा. बट इट इज़ सॉफ्ट डांस डजेंट मीनिंग वेयर बॉडी मूवमेंट इज़ वेरी सॉफ्ट, लाइक आई सेड उसमें लाश्य ज़्यादा है. हम वेरी सॉफ्टली एंड लिरिकली उसको हम बॉडी मूवमेंट्स करते हैं. एंड कथक ज़्यादा समोपादम में उनका ज़्यादातर फुटवर्क होता है. भरतनाट्यम का भी चौक है, बट दैट चौक इज़ डिफरेंट फ्रॉम आवर. सो ये सारा डिफरेंट चीज़ जो है, तो ये वन इज़ डिफरेंट फ्रॉम इच अदर की उसी का जो है. बट दैट पंचतत्व थिंग जो उन्होंने बोल गए हैं, तो वी शुड बिलीव दैट. बट इट इज़ जस्ट इंडिविजुअल परसेप्शन की क्या किसी को क्या बिलीव करे, किसी को किस तरह हम लेते हैं. थैंक यू, थैंक यू. नाउ आई इनवाइट प्रिंसिपल मैम टू एड्रेस द ऑडियंस. नो अदर क्वेश्चंस? नहीं, ठीक है. कुछ और जानना चाहेंगे आप लोग? थैंक यू. गुड आफ्टरनून ऑल. आई वुड लाइक टू एक्सप्रेस माय ग्रेटिट्यूड टू पद्मश्री गीता जी एंड हर टीम फॉर मोटिवेटिंग आवर यंग जनरेशन टू आवर रिच कल्चरल हेरिटेज. आई एम थैंकफुल टू स्पीक मेकर टीम for giving us this opportunity and the audience to make this program as a successful one. Thank you. Thank you so much. So in the end, I must thank properly to this school. It is a beautiful school and kehte hai na ki morning shows the day. The moment I enter into the school to the auditorium, it was overwhelmed with the real feeling ki kitna traditional way mein aapne welcome kiye with the rose petals. That is something very unforgettable. So then the moment I enter inside the auditorium, maine pehle socha koi hai nahi, कोई शोर नहीं, कोई सब नहीं, बट यू चिल्ड्रेन आर सिटिंग सो क्वाइटली इन ए सच ए डिसिप्लिन्ड वे. थैंक यू सो मच. एंड इट शोज दैट यू आर डिसिप्लिन्ड एंड द क्रेडिट गोज टू यू ऑल्सो एंड द टीचर्स एंड द प्रिंसिपल एवरीवन. आई मस्ट क्लैप फॉर यू एंड थैंक यू स्पीक मैके. आपके बिना तो कुछ होता नहीं है. और प्रिंसिपल जी और सारे टीचर्स और सबको वॉलंटियर्स एंड ऑल द चिल्ड्रेन, माई हार्ट फेल्ट थैंक यू एंड ऑल द बेस्ट. विश यू ऑल द बेस्ट. थैंक यू. On behalf of Kempner School, Srinivaspuri, we thank Speak McKay and our special guest, Vidushi Geeta Mahale, for gracing the occasion and delighting the gathering with her immense talent through this lecture demonstration. The audience can now proceed to the foyer for refreshments. Thank you.